दर्शक बंधु नमस्कार। आज 21 जून शनिवार। आज सकाळर ओडिशा सह देश विदेशर 20टी ताजा खबर सह मु खुशीराम। वीडियो को संपूर्ण देखिबा सह आपण मानक भल पाइबा स्वरूप गुटे गुटे लाइक रखिदेबे। प्रथम खबर, आज दिनर अवधि हेब 13 घंटा। जानतु केते दीर्घ हेब राति। आषाढ़ कृष्ण एकादशी 21 जून शनिवार ज्योतिषीय धार्मिक और खगोलीय दृष्टि एक गुरुत्वपूर्ण दिन। सौर परिवार मुख्य सूर्य उत्तरायण रु दक्षिणायन हेब। एही दिन सूर्य मकर रेखारे लंबवत रहिबे। एणु आज दिनर अवधि 13 घंटा रहिबो और राति 11 घंटा हेब। सूर्य 22 जून रविवार मध्याह्न 1:54 रे आर्द्रा नक्षत्र रे प्रवेश करिवे। एणु पर्याप्त वर्षा सहित आंतरिक ऊर्जा संतुलन हेब। परवर्ती खबर, नुआ दुई चकिया गाड़ी पाई ABS डबल हेलमेट बाध्यतामूलक। परिवहन मंत्रालयर बड़ निष्पत्ति। भारत में रास्ता दुर्घटना एवं मृत्युहार ह्रास करने लक्ष्य रे परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय एक गुरुत्वपूर्ण निष्पत्ति नहीं। 2026 जनवरी 1 तारिख रु देश में बिक्री होउथिबा समस्त नुआ दुई चकिया गाड़ी जेपरिक स्कूटर एवं मोटरसाइकेल आंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम ABS सहित आसीबा बाध्यतामूलक। एहा सहित प्रत्येक नुआ दुई चकिया गाड़ी किनिबा समय रे 2टी BIS प्रमाणित हेलमेट जोगाई देबाकू मध्य निर्देश दिया जायछि। वर्तमान केवल गोटिए हेलमेट जोगाइबा बाध्यतामूलक थिबा बेले एही नुआ नियम दुई जनक सुरक्षा को आहुरी सुदृढ़ करिवो। परवर्ती खबर, सरिला ग्रीष्म अवकाश, स्कूल को गले छात्र छात्री। ग्रीष्म छुट्टी शेष हेबा परे गतकाली खोलिछि स्कूल। बेल बाजिबा सहित स्कूल को प्रवेश करिसंती छात्र छात्री। तेबे झाड़ा बांती व्यापी थिबारु जाजपुर भद्रक परि जिल्ला रे स्कूल खोलिबा तारीख को घुंचाई दिया जायछि। छात्र छात्री मध्य रे उत्साह। तेबे स्कूल छुट्टी हेबा पूर्वरु सकाळुआ स्कूल चलीथिला। वर्तमान छुट्टी सरिबा परे छात्र छात्री मन रे उत्साह देखा जायछि। तेबे पूर्वाह्न 10टा रु स्कूल आरंभ होइथिबा बेले अपराह्न 4टा जाए चलिबो। परवर्ती खबर, राज्य सरकार गाँ गाँ रे तहसील कार्यक्रम। राज्य सरकार राजस्व और विपर्यय परिचालना विभाग निर्देश क्रमे गोरखपुर तहसील पक्षर गाँव में तहसील कार्यक्रम पाटकुरा पंचायत कार्यालय ठारे अनुष्ठित हो जाइए। एही कार्यक्रम रे तहसीलदार तृप्ति दास, बीडीओ आलोक रंजन सेठी, बीडीओ संजय दास, सरपंच गीतांजलि महांती प्रमुख जोगरे एही कार्यक्रम लक्ष्य उद्देश्य यार सुदृढ़ विस्तार प्रचार प्रसार सह जनसाधारण किभली आउ तहसील को दौड़ी दौड़ी निरंत नहेबे, तहसील किपरि लोकंक पाखरे पहुंची विभिन्न जमी जमा संक्रांत समस्या समाधान करिवे से विषय रे आलोकपात करिसंती। परवर्ती खबर, राज्य सरकार बड़ घोषणा, पुणी बढ़िला मध्याह्न भोजन दर। ग्रीष्म छुट्टी सरिबा परे शुक्रवार ठारू सारा राज्य रे स्कूल खोलिछि। प्रथम दिनरु ही स्कूल रे मध्याह्न भोजन मिलिछि। ए परिस्थिति रे राज्य सरकार पक्षरु एक गुरुत्वपूर्ण निष्पत्ति निया जाइछि। राज्य विद्यालय और गणशिक्षा विभाग अधीन समस्त विद्यालय रे दिया जाउथिबा मध्याह्न भोजन खर्च राशि को पुणी वृद्धि करा जाइछि। उभय प्राथमिक और उच्च प्राथमिक विद्यालय छात्र छात्री पाई 2 टंका 92 पैसा लेखाए वृद्धि होइछि। परवर्ती खबर, जारी हेला PM आवास योजनार प्रथम किस्ती। जानन्तु योग्यता। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जून 20 तारिख रे बिहार सिवानारू 53,600 रु अधिक हिताधिकारी को प्रधानमंत्री आवास योजना सहरांचल PMAY EU अधीन रे प्रथम किस्ती प्रदान करिसंती। तेबे प्रधानमंत्री आवास योजना पाई बस्ती बासिंदा, रास्ता विक्रेता, दैनिक मजूरिया श्रमिक, प्रवासी श्रमिक, विधवा महिला, SC ST OBC संख्यालघु महिला माने मध्य योग्य होई पारिबे। परवर्ती खबर, स्कूल पिला पालिबे सुरक्षा सप्ताह। विद्यालय रे लागिबो जरूरी कालीन घंटी। राज्यर समस्त विद्यालय रे पालन हेबो स्कूल सुरक्षा सप्ताह। आजिटु आरंभ हेबो, जुलाई 15 जाए चलिबो। एथिरे सफेई कार्यक्रम ठु आरंभ करी सचेतनता करा जिवो। स्कूल रे स्कूल सुरक्षा नै शपथ पाठ हेबो। शौचालय, क्लासरूम, कबाटी आदि मरामती हेबो। स्कूल विपर्यय परिचालना योजना प्रस्तुत करा जिवो। समस्त स्कूल रे लागिबो जरूरी कालीन घंटी। साधारण लोकंक पाई सूचना यंत्र तथा माइक लगा जिवो, जेपरि यह जरूरी समय रे सहायक हेबो। परवर्ती खबर, बीजेपी सरकार रो वर्ष पूर्ति रे प्रधानमंत्री कहिले देशर पेट्रोलियम हब रे हेबो ओडिशा। राज्य बीजेपी सरकार रो वर्ष पूर्ति कार्यक्रम रे जोगदेले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। राजधानी रे कले रोड शो। कहिले ओडिशा को करा जिवो पेट्रोल
पेट्रोलियम हब विकसित ओडिशा 2036 लागि विजन प्रस्तुत होईची। माओवादर अंत हेबो और ओडिशा विकास इंजिन हेबो। एतिस 19,000 कोटी टंकार 105 प्रकल्पर शिलान्यास और उद्घाटन करिसंती प्रधानमंत्री मोदी। परवर्ती खबर टंका दियो मन इच्छा सर्टिफिकेट नियो 1000 कि 2000 नुहे एकाथरे 1.5 लाख टंका दियो आउ निज मन इच्छा मार्कशीट नियो। ना एठी पाठ पढ़िबार आवश्यकता अछि ना कौनसी कष्ट करिवार बास मोटा अंक टंका दियो आउ मार्क सर्टिफिकेट नियो। तेनु एही नकली डिग्री तैयारी करुतिबा टीम रो एक पर्दाफाश होईची। एही मामला रे पुलिस 5 जन अभियुक्तों को गिरफ करिची। गिरफ अभियुक्त सिंडिकेट अनेक राज्य रे चलीची। पुलिस सेमानक ठारू 228 मार्कशीट 27 प्रमाण पत्र एवं अन्य कागज पत्र जब्त करिची। सकबंधु नजर पकाइबा पाणीपाग खबर आगामी 7 दिन पाई पाणीपाग अपडेट सतर्क रहिबाकू एही सब जिला को पाणीपाग केंद्र परामर्श। आगामी 7 दिन पाई पाणीपाग स्थिति पूर्वानुमान करी प्रेस रिलीज जारी करिछि आंचलिक पाणीपाग केंद्र। मध्याह्न संध्या समय राज्य में अनेक स्थान में वर्षा घड़घड़ी सह काल बैशाखीर संभावना रही। तेणु विभिन्न जिला को यही समय सतर्क रहिबा को परामर्श देइछि पाणीपाग केंद्र। तेबे आज पई किछि जिला को येलो वार्निंग जारी करी सतर्क करिछि पाणीपाग केंद्र। एही सब जिला गुड़िक हेउछि सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा, बरगढ़, संबलपुर, देवगढ़, अनुगुल, ढेंकानाल, केन्दुझर, मयूरभंज, बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, कटक, जगतसिंहपुर, पुरी, खोर्धा, नयागढ़, गंजाम और गजपति। एही सबु जिला गुड़िकरे गोटिए किंबा दुईटी स्थान में वर्षा घड़घड़ी सह झटका पवन 30 रु 40 किलोमीटर प्रति घंटा हेबार संभावना रही। अन्यपटे 28 रु 30 तारीख पर्यंत पागरे सामान्य परिवर्तन हेबो बोली पूर्वानुमान करिछि आंचलिक पाणीपाग केंद्र। परवर्ती खबर जिला पर जिला व्यापीबारे लागिछि होइजा निराकरण रे बाट पाउनी स्वास्थ्य विभाग। मुंड नहीं चली झाड़ा बांती। गतकाली महागारे जनकर होईची मृत्यु। याकू मिसाई सारा राज्य में मृत्यु संख्या 23 रे पहुंची। प्रतिदिन नुआ रोगी मेडिकल रे भर्ती होउचंती। एभली स्थिति रे झाड़ा बांतीर मुकाबिला किपरि कराजिबो ताकू नहीं चिंतार पड़िछि स्वास्थ्य विभाग। उजुड़ी जाउची संसार, कांत बोबाली रे फाटी पड़ुची परिवार। थमुनी झाड़ा बांती। प्रतिदिन आसुची नुआ मामला। 11 दिन पर भी कंट्रोल को आसुनी होइजा। निराकरण नहीं बाट पाउनी स्वास्थ्य विभाग। तेबे दिन को दिन जटिल रूप नेउची स्थिति। मेडिकल रु किछि सुस्थ होई फेरुथिबा बेले आउ किछि नुआ रोगी भर्ती होउचंती। एभली स्थिति रे आउ केते मुंड नेबो झाड़ा बांती ताकू नै लोके आशंका रे रहिचंती। परवर्ती खबर ओडिशा माटीरु माओवादी को चेतावनी देले मोदी। कहिले माओ मुक्त हेबो भारत, एहा मोदी ग्यारंटी। देशर मूल पछ हेबो नक्सलवाद, माओ मुक्त हेबो भारत। आदिवासी इलाका रे हिंसा घटिबोनी बरं विकासर नुआ गंगा बहिबो, एहा मोदीर ग्यारंटी बोली कही पुणी थरे ओडिशारु माओवादी को चेतावनी देइचंती प्रधानमंत्री। समय थिला देश रे माओ हिंसा बढ़िबारे लागिथिला। प्रतिदिन माओवादी को बर्बर कांडर खबर गणमाध्यम रे प्रकाश पाउथिला। आउ एहार बड़ उदाहरण विभिन्न समय रे ओडिशा सीमावर्ती राज्यरु आसुथिबा बेले गतकाली जेतेबेले खुद प्रधानमंत्री ओडिशा आसिचंती सेतेबेले माओवादी विरोध रे ओडिशारु चेतावनी देइचंती। परवर्ती खबर कोचिंग सेंटर उपरे अत्यधिक निर्भरशील होई जाइचंती कि छात्र छात्री अनुध्यान करिवे सरकार। कोचिंग सेंटर गुड़िक उपरे छात्र छात्री माने अत्यधिक निर्भर करुचंती कि एही प्रश्न सरकार को चिंतित करिबारे लागिछि। एहाकु दृष्टि रखी केंद्र सरकार एक जांच कमिटी गठन करिचंती। सूचना अनुसार शिक्षा मंत्रालय कोचिंग प्रतिष्ठान एवं डमी स्कूल रो बढ़ुथिबा धारा एवं प्रवेशिका परीक्षार प्रभाव निरपेक्षता जांच करबा पई एक 9 जणिया कमिटी गठन करिछि। एही टीम नव सूचना को सीमित ध्यान दिया जाउछि ताहा अनुध्यान करिवो बोली शिक्षा मंत्रालयर जने वरिष्ठ अधिकारी कहिसंती। परवर्ती खबर विपर्यस्त आईन श्रृंखला और 11 जिले में हईजा व्यापी थिबा बेले राज्य सरकार वर्ष पूर्ति उत्सव पालन को कांग्रेस समालोचना। नारी सुरक्षा राज्य सरकार विफल। 11 जिले में व्यापी हईजा। बेफिकर राज्य सरकार मातिचिंती वर्ष पूर्ति पालन में 2036 कथा कही बीजेपी सरकार वर्तमान लोकों को सुशासन देबारे विफल होईची। प्रतिवाद रे पीसीसी सभापति नेतृत्व में कांग्रेस नेता करिसंती अनशन। बीजेपी उत्सव में न माति लोकों पाखक जाए समस्या बुझु बोली प्रस्ताव देइची कांग्रेस। परवर्ती खबर चिकित्सा पाई मुंबई गले नवीन पटनायक। आखि छलछल करी आशु आरोग्य कामना कले महिला समर्थक। गतकाली पूर्वतन मुख्यमंत्री तथा विरोधी दलर नेता स्पॉट लाइट चिकित्सा पाई मुंबई गले। से पूर्व
ପୂର୍ବରୁ ଗତକାଲି ମୁମ୍ବାଇ ଯିବେ ଏବଂ 22 ତାରିଖରେ ଚିକିତ୍ସା ହେବ ବୋଲି ଅବଗତ କରାଇଥିଲେ। ଏହି ଖବର ପାଇବା ପରେ ଗତକାଲି ସକାଳୁ ନବୀନ ନିବାସରେ ପ୍ରବଳ ଭିଡ଼ ପରିଲକ୍ଷିତ ହୋଇଥିଲା। ଏପରିକି ଏହି ଭିଡ଼ ଭୁବନେଶ୍ୱର ବିମାନ ବନ୍ଦର ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଲମ୍ବି ଯାଇଥିଲା। ଶୀଘ୍ର ଆରୋଗ୍ୟ ଲାଭ ପାଇଁ ସମସ୍ତେ ପ୍ରଭୁ ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କୁ ପ୍ରାର୍ଥନା କରିବାରେ ଲାଗିଥିଲେ। ତେବେ ଏହି ଭିଡ଼ ଭିତରେ ଅନେକ ମହିଳା କାନ୍ଦୁଥିବାର ଲକ୍ଷ୍ୟ କରାଯାଉଥିଲା। ନବୀନ ଘରୁ ବାହାରି ଗାଡ଼ିରେ ବସି ହାତ ହଲାଇ ହଲାଇ ବିମାନ ବନ୍ଦରକୁ ଯାଇଥିଲେ। ତେବେ ଏହି ସମୟରେ ନବୀନଙ୍କୁ ଦେଖି ମହିଳା ମାନଙ୍କର ଆଖି ଛଳ ଛଳ ହୋଇଯାଇଥିଲା। ସେମାନେ ସମସ୍ତେ ପ୍ରଭୁ ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କୁ ପ୍ରାର୍ଥନା କରୁଥିବାର ଲକ୍ଷ୍ୟ କରାଯାଇଥିଲା। ତାଙ୍କର ପ୍ରିୟ ନବୀନ ପଟ୍ଟନାୟକ ଖୁବ୍ ଶୀଘ୍ର ଆରୋଗ୍ୟ ଲାଭ କରି ଫେରି ଆସନ୍ତୁ ବୋଲି ସେମାନେ ମନେ ମନେ ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କୁ କହୁଥିବାର ଦେଖାଯାଉଥିଲା। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର ଜୁନ୍ 24 ସୁଦ୍ଧା ହାଜର ହୁଅ ଶେଖ୍ ହସିନାଙ୍କୁ ବାଂଲାଦେଶ ଅନ୍ତର୍ଜାତୀୟ ଅପରାଧ ଟ୍ରିବ୍ୟୁନାଲଙ୍କ ନିର୍ଦ୍ଦେଶ। ବାଂଲାଦେଶର ପୂର୍ବତନ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ଶେଖ୍ ହସିନାଙ୍କ ଅଡୁଆ ଦିନକୁ ଦିନ ବଢ଼ିବାରେ ଲାଗିଛି। ସଦ୍ୟତମ ଘଟଣାକ୍ରମରେ ବାଂଲାଦେଶ ଅନ୍ତର୍ଜାତୀୟ ଅପରାଧ ଟ୍ରିବ୍ୟୁନାଲ ଶେଖ୍ ହସିନାଙ୍କୁ ଜୁନ୍ 24 ତାରିଖରେ କୋର୍ଟରେ ହାଜର ହେବାକୁ ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ଦେଇଛି। ମାନବତା ବିରୋଧୀ ଅପରାଧ, ହତ୍ୟା ଏବଂ ଗଣହତ୍ୟା ଭଳି ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର ଭାରତରେ ଖୁବ୍ ଶୀଘ୍ର ଲାଗୁ ହେବ ନୂଆ ସମୟ ପ୍ରଣାଳୀ, କମିବ ବିଦେଶ ନିର୍ଭରତା। पूरा देश को एक समान सठिक सुरक्षित समय देवा लगी केंद्र सरकार एक राष्ट्र एक समय वन नेशन वन टाइम व्यवस्था लागू करने को जाउछंती। तेबे जातीय स्तर में एक स्टैंडर्ड टाइम लगी सरकार सबु आधिकारिक और कमर्शियल प्लेटफॉर्म रे भारतीय स्टैंडर्ड टाइम उपयोग को अनिवार्य करने पाई चिठा प्रस्ताव करुचंती। यह लागू हेबा प्रक्रिया अंतिम पर्याय रे पहुंची बोली खबर मिली। परवर्ती खबर एणिकी सहजरे मिलिबो मां सम्मेलयी भोग ऑनलाइन रे हेबो बुकिंग। मां सम्मेलेश्वरी भोग पाई श्रद्धालु को सकाळु घंटा घंटा अपेक्षा करने को पड़िबो नाही। एणिकी ऑनलाइन रे एही सुविधा उपलब्ध हेबो। एथिपाई मंदिर ट्रस्ट बोर्ड पक्षरु व्यवस्था करा जायछि। एक घरोई बैंक सहायता रे अनुप्रसाद बुकिंग पाई आप प्रस्तुत करा जाउछि। आसंता 10 रु 15 दिन मध्यरे यह कार्यकारी हेबो बोली सम्मेलेश्वरी मंदिर ट्रस्ट बोर्ड सभापति संजय बाबू सूचना दैचंती। परवर्ती खबर ईरान उपरे आक्रमण नहीं 2 सप्ताह मध्यरे निष्पत्ति नेबे ट्रम्प बयान जारी कला व्हाइट हाउस गुरुवार दिन घोषणा करिछि जे अमेरिका राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रम्प आगामी 2 सप्ताह मध्यरे ईरान उपरे सामरिक आक्रमण करिवो कि नाही सेही नै निष्पत्ति नेबे। एही घोषणा इस्राएल एवं ईरान मध्यरे चलिथिबा उत्तेजना एवं वाशिंगटन और तेहरान मध्यरे वृद्धि पाउथिबा संघर्ष मध्यरे आसीछि। परवर्ती खबर इराक रे मुंडो टेकिलानी 20 नुआ विप्लवी संगठन सरकार पतन हेबा नै चेतावनी देले निर्वाचित राजकुमार। इस्राएल एवं ईरान मध्यरे चलिथिबा संघर्ष मध्यरे पुणी एक नुआ मोड़ आसीछि। विश्लेषक माने एक तथ्य रखी कहिसंती जे इराक रो प्राय 20टी नुआ विप्लवी संगठन मुंडो टेकिबा आरंभ कलाणी, जो माने एही आंचलिक उत्तेजना रे गुरुत्वपूर्ण भूमिका नहीं पारंती। या सहित ईरान रो निर्वाचित राजकुमार रेजा पहली दाबी करिसंती जे ईरान रो इस्लामिक रिपब्लिक सरकार पतनर पथरे अछि। परवर्ती खबर भारत में हो पारिबो नाही अहमदाबाद विमान दुर्घटनार ब्लैक बॉक्स को जांच डाटा रिकवर पाई जीवो अमेरिका। परवर्ती खबर निर्वाचन प्रचार शीर्ष नेतृत्व सहित मतभेद थिबा स्वीकार कले कांग्रेस सांसद शशि थरूर। कांग्रेस नेतृत्व सहित मतभेद थिबा स्वीकार कले थुआ अंतपुरम सांसद शशि थरूर। केरल नीलांबर उपनिर्वाचन रे से दल पर प्रचार करि नाहंती कारण दलीय नेतृत्व ताकू डाकी नथिले बोली गुरुवार थरूर कहिसंती। सेहीपरि ऑपरेशन सिंदूर रे 5टी देश जाई भारतर प्रतिनिधित्व करी फेरिबा परे कांग्रेस शीर्ष नेतृत्व सहित मतभेद होइथिबा नै मध्य थरूर प्रतिक्रिया दैचंती। तेबे सेते बड़ मतभेद होई नाही किंतु किछि कथारे मतभेद होइथिबा से स्वीकार करिसंती। परवर्ती खबर हॉकी इंडिया मास्टर्स कप ओडिशा पुरुष जीतिले महिला हारिले। तमिलनाडु रे चलिथिबा प्रथम हॉकी इंडिया मास्टर्स लीग रे गुरुवार ओडिशा को मिश्र सफलता मिली। ओडिशा पुरुष दल विजय अभियान आरंभ करथिला बेले महिला दल पराजय वरण करिछि। लाजूर्स बरलांक नेतृत्वाधीन ओडिशा पुरुष दल 6-3 गोल रे पुडुचेरी को परास्त करिछि। दर्शक बंधु एबे देखिबा शेष खबर जून 14 रे भारत पाक 2020 मुकाबिला लॉर्ड्स रे फाइनल। आसंता वर्ष इंग्लैंड एवं वेल्स रे आईसीसी महिला 2020 विश्वकप रो 10तम संस्करण खेला जिवो। एही विश्वकप जून 12 रो आरंभ होई जुलाई 5 पर्यंत चलिबो। एही 24 दिन रे मोट 33टी मैच खेला जिवो। इंग्लैंड और वेल्स रो 6टी स्टेडियम रे समस्त मैच खेला जिवो। बुधवार महिला 2020 विश्वकप रो
ଖେଳସୂଚୀ ଆଇସିସି ଘୋଷଣା କରିଛି। ଜୁନ୍ 12ରେ ଏଜବଷ୍ଟାନରେ ଆୟୋଜନ ଇଂଲଣ୍ଡ ଓ ଶ୍ରୀଲଙ୍କା ମଧ୍ୟରେ ଉଦ୍ଘାଟନ ମ୍ୟାଚ୍ ଖେଳାଯିବ। ଟୁର୍ଣ୍ଣାମେଣ୍ଟରେ ମୋଟ 12ଟି ଦେଶ ଭାଗ ନେବେ। ସେମାନଙ୍କୁ 2ଟି ଗ୍ରୁପରେ ରଖାଯାଇଛି। ଅନ୍ୟବଧି 8ଟି ଦେଶ ବିଶ୍ୱକପ୍ ପାଇଁ ସିଧାସଳଖ ଯୋଗ୍ୟତା ଅର୍ଜନ କରିସାରିଛନ୍ତି। ତେବେ ଭାରତୀୟ ମହିଳା ଦଳ ଜୁନ୍ 14ରେ ପାକିସ୍ତାନ ବିପକ୍ଷରେ ଏଜବାଷ୍ଟନରେ ଖେଳି ଅଭିଯାନ ଆରମ୍ଭ କରିବ। ଗତଥର ଚାମ୍ପିୟନ ନ୍ୟୁଜିଲାଣ୍ଡ ଜୁନ୍ 13ରେ ପ୍ରଥମ ମ୍ୟାଚରେ ୱେଷ୍ଟଇଣ୍ଡିଜକୁ ଭେଟିବ। ଗ୍ରୁପ 1ରେ ଭାରତ ସହ ଅଷ୍ଟ୍ରେଲିଆ, ଦକ୍ଷିଣ ଆଫ୍ରିକା, ପାକିସ୍ତାନ ଓ 2ଟି ଯୋଗ୍ୟତା ଅର୍ଜନକାରୀ ଦଳ ରହିଛନ୍ତି। ତେବେ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଆଜି ସକାଳର ଖବର ଏତିକି। ଖବର ଗୁଡ଼ିକ କେମିତି ଲାଗିଲା କମେଣ୍ଟରେ ମତାମତ ଦେବା ସହ ଚ୍ୟାନେଲରେ ନୂଆ ଥିଲେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରିବା ସହିତ ଆପଣ ମାନଙ୍କ ଭଲ ପାଇବା ସ୍ୱରୂପ ଗୋଟେ ଲାଇକ୍ ରଖିବାକୁ ଭୁଲନ୍ତୁ ନାହିଁ। ନମସ୍କାର, ଜୟ ହିନ୍ଦ।